वर्कआउट एडिक्टेड हो जाती हूँ, मतलब 2 आवर मोर देन 2 आवर्स रनिंग, वर्कआउट एंड योगा सब करने लगती। तो इससे मेरा क्या हुआ कि जो मसल्स पेन है, नी पेन एंड जॉइंट्स पेन, वो स्टार्ट हो जाता है। एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज बैड। लिमिट में करो और प्रॉपर गाइडेंस के साथ करो। समझ में आता है कि आपको कहाँ पे रुकना है। मींस 2 आवर्स हो जाता है और पता ही नहीं लगता है कि 2 घंटे हो चुके हैं। अलार्म लगाइए। अलार्म नाम की एक चीज होती है,